आणि मुंबईमधल्या या येऊ घातलेल्या पायाभूत सुविधेच्या बातमीवरून थेट जाऊया जम्मू काश्मीरमध्ये कारण तिथे सुद्धा पायाभूत सुविधांच्या बाबतीत नवनवे प्रयोग होत आहेत जम्मू काश्मीरमध्ये पायाभूत सुविधांच्या विकासाच्या मार्गावर आज एक महत्वाचा टप्पा पार केला गेला गांधर्बल जिल्ह्यामधल्या गगनगिरी ते सोनमर्ग या दोन महत्वाच्या शहरांना जोडणारा बारमाही बोगदा आज प्रवाशांसाठी खुला झालाय हा बोगदा नेमका कसा आहे त्याचं महत्व काय आहे हा खास रिपोर्ट काश्मीरला गेलात आणि सोनमर्ग आणि गुलमर्गला गेला नाही असा पर्यटक विरळच बर्फादीत हिमालयाच्या कुशीत वसलेलं सोनमर्ग हे पृथ्वीवरच राहून स्वर्गात आल्याचा अनुभव गेली कित्येक दशक पर्यटकांना देत आलाय पण ऐन हिवाळ्यात सोनमर्गला पोहोचणं किंवा सोनमर्गहून माघारी येणं हे केवळ दुरापासा असे पण आता असं होणार नाही तुफान बर्फवृष्टीतही समुद्र सपाटीपासून सहा हजार मीटरवर असणाऱ्या सोनमर्गच्या पर्वतराजीमध्ये जाणं आणि येणं शक्य होणार आहे कश्मीर गांधरबल जिल्ल्या साढ़े साह किलोमीटर नरेंद्र मोदी उद्घाटन जम्मू कश्मीर के मौके पर वजीर आजम साहब मैं दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया करना चाहता हूं कि आप इस ठंड में हमारे दरमियान आए आपने इस टनल का इफ्तिद किया आज वजीर आजम साहब आपने देखा होगा मौसम ने भी आपका साथ दिया आसमान में एक बादल का तिनका नहीं ठंड जरूर है लेकिन धूप की कमी नहीं बेशक बाहर ठंड क्यों ना हो लेकिन हमारे दिलों में गर्मी की कोई कमी नहीं हा जेड मोड़ बोगदा देशा सीमांच रक्षण कर महत्व है या बोगद्या कश्मीर लड़ाखला लडाख ला रस्ता बारह महीने सुरू रहना सीमेचं रक्षण करणाऱ्या लष्कर आणि सीमा सुरक्षा दलाच्या जवानांसाठी रसद पुरवणं त्यामुळे सोपं होणार आहे सत्तावीसशे कोटी रुपये खर्च करून तयार करण्यात आलेल्या या बोगद्यामुळे गगनगिरी ते सोनमर्ग हे तीन तासांचं अंतर आता पंधरा मिनिटात कापता येणार आहे यावेळी बोलताना काश्मीर खोरं लवकरच रेल्वेने देशाशी जोडलं जाईल अशी घोषणा पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी केली कश्मीर की रेल्वे कनेक्टिव्हिटी वाला केबल ब्रिज जोजिला चिनैनी नासरी और सोनमर्ग टनल के प्रोजेक्ट उधमपुर श्रीनगर बारामूला का रेल लिंक प्रोजेक्ट शंकराचार्य मंदिर शिवखोड़ी और बालटाल अमरनाथ रोपवे की स्कीम कटरा से दिल्ली का एक्सप्रेस वे आज जम्मू कश्मीर मे रोड से जुड़े जुडेही फोर्टी टू थाउजंड करोड ज्यादा के प्रोजेक्ट स्वातंत्र्योत्तर काळात देशातील काही राज्य पायाभूत सुविधांच्या बाबतीत कायम मागे राहिली त्या जम्मू काश्मीर बाबत बोलायचं झालं तर स्वातंत्र्य मिळाल्यापासूनच इथे युद्धाच्या सावटाखाली राहणाऱ्या जनतेला आता विकासाचे किरण दिसू लागलेले मोड प्रकल्प आनंद व्यक्त नागरिकांक्त किया मकाम लोगों की बहुत ही मांग था ये तो ये पूरा हो गया अब इससे काम भी बढ़ेंगे लोकल के घोड़े वाले हैं गाड़ी वाले हैं सबका रोजगार बढ़ेगा गांधरबल से बस ये छह महीने बंद रहता था बस दिसंबर से बंद हो जाता था, था और मार्च में खुलता था अब इसके लिए हम बहुत ही मशहूर हैं नरेंद्र मोदी साहब का जिन्होंने ये हमारा ये दायरे मांग पूरा किया है अगर देखा जाए ये एक हिस्सा है जो लद्दाख की तरफ टनल उसका भी काम चल रहा है जिसको जडमोहर बोलते हैं उसका भी हम उम्मीद रखते हैं वो भी जल्द से जल्द खुलेंगे इन शाह लद्दाख के साथ हमारा रबता साल भर रहेंगे इसके लिए हम बहुत ही मशहूर है बहुत अच्छा कदम है ये बहुत अच्छा कदम ये चार महीने के लिए बंद रहता था तो इसलिए अभी इस टंडल की वजह से ये पूरा खुल जाएगा इसमें अवी लोग यहाँ लोकल है उनको भी काम अच्छा रहेगा गाड़ी वालों को टूरिस्ट आएगा उससे अच्छा फायदा होगा पहले तो ये छह महीने के लिए बंद रहता था तो अब इतना है कि इस टंडल की वजह से बड़ा फायदा होगा इन घोड़े वालों को टूरिस्ट आते थे वो आधे रास्ते से वापस चले जाते थे अब वो डायरेक्ट भर में भी सीधे सोना मार्ग आएंगे देखने के लिए आएंगे हम तो नहाय ही मशहूर हैं जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब के जो वो यहाँ पे आ रहे हैं इस टेंडर का इनाग्रेशन कर रहे हैं तो आम तो लोग डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर के डिस्ट्रिक्ट गांधरबाल के प्रॉपर कंगन के सोनामर्ग के तमाम ही लोग जो हैं घोड़े वाले हैं ट्रांसपोर्ट वाले हैं मार्केट वाले हैं जितने भी लोग हैं जो और यहाँ पे जो बाहर से टूरिस्ट आ रहे हैं उनके बारे में हम नहायत ही खुश हैं कि यहाँ के लोगों का जो है बहुत हर एक पहलू पर फ़ायदा है तो इसलिए हम नहायत ही खुश हैं कि यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर साहब आएंगे, आए होंगे और वो यहाँ इनाग्रेशन करेंगे स्टैंडर्ड का जो यहाँ से सोनेमर्ग से लद्दाख के साथ भी मिलता है और तमाम जो लोग हैं यहाँ के वो खुशी से यहाँ पे आए हैं और हम नहायत ही खुश हैं कि यहाँ पे जो जो इनाग्रेशन हो रहा है लो, लोगों का आवाम की बहबूदी के लिए आवाम के फायदे के लिए हो रहा है तो न्याय तो खुश हैं हम इस पर और वेलकम करते हैं जनाब मोदी साहब का हिमालयाच विस्मयकारी रूप अनुभवने की इच्छा अनेकान्ना पर रूप अनुभवा पहुँचता ये नहीं कारण बर्फाच्छादित हिमालय आवास में पण आता असं होणार नाहीये झेड मोड बोगद्यानं हिमालयाच्या पोटातून त्याचंच नयनरम्य रूप अनुभवण्याचा मार्ग खुला केलाय ब्युरो रिपोर्ट एनडीटीव्ही मराठी